बाप बहुत खतरनाक मैडम है भैया, देखने में सुंदर लगे घाव करे गंभीर। हाँ खोलते तेल में हमको डाल दिया, जैसे रोया मैडम ने हमको निकाल लिया। हाँ आहो मैडम, ये वाला गन्ना कहाँ से तुमको मिल गया? तुम्हारे यहाँ तो बांस जैसा गन्ना होता है। जी हाँ। के रुकिए भैया, जब तक मैडम हमको ढक के माल को पका रही है, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और कहाँ से वीडियो देख रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताना। साथ ही वीडियो को ज़्यादा से शेयर कीजिएगा और फॉलो कीजिएगा। हाँ भैया गोलू भैया, माल तैयार है, खाना है तो आ जाओ, नहीं तो मैडम सब सफा चट कर देगी।